यूट्यूब वीडियो के लिए चाहिए आपको मतलब कि तरह तरह के फनी साउंड इफेक्ट, बट गाइस आप लोग करते क्या, वो नॉर्मली फनी साउंड इफेक्ट यूट्यूब से नॉर्मली डाउनलोड कर लेते हो और अपने वीडियो के अंदर यूज़ कर लेते हो। देखो कॉमेडी वीडियो बनाने के लिए गाइस आपको बहुत तरह के गाइस मतलब कि फनी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे कहीं जाओगे, लेकिन गाइस मैं बताऊँ कुछ इस तरह से प्रोफेशनल और डिफरेंट टाइप के फनी साउंड इफेक्ट जो बड़े बड़े यूट्यूबर यूज़ करते हैं। और गाइस आप भी कैसे गाइस ये मतलब कि फनी साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री कैसे डाउनलोड कर सकते हो, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो गाइस आपको क्या करना है, गाइस आपको वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखना ताकि गाइस आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो गाइस आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना कि गाइस ये मतलब कि आपका अच्छा फनी साउंड इफेक्ट आपको डाउनलोड कर पाए हो या नहीं कर पाए हो। तो कुछ डिफरेंट टाइप का फनी साउंड इफेक्ट कैसे आपको डाउनलोड करना है स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो गाइस प्लीज़ वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखना। तो उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है गाइस आप लोगों से, गाइस अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करते प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो गाइस आपको ऐसा भी हेल्पफुल कंटेंट आपको मेरे चैनल पर देखने को नहीं मिलेंगे। तो चलिए आप पूरे चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सो गाइस मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइस एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक का मैंने गाइस मतलब कि इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने डायरेक्ट अब दे दिया हूँ। गाइस ये एप्लीकेशन डायरेक्ट आप प्ले स्टोर से भी मिल जाएंगे आपको, या तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में सिंपली डाउनलोड कर लेना। तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना है, अपने प्ले स्टोर के अंदर जाना है एंड गाइस प्ले स्टोर के अंदर हो जाने के बाद गाइस फनी साउंड इफेक्ट जैसे ही सर्च करोगे तो गाइस आपको यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे। बट गाइस आपको गाइस मुझे जो मतलब कि अच्छा लगता है और अगर इसमें कोई कॉपीराइट का मतलब कि आपको इशू देखने को नहीं मिलेगा तो सिंपली ये सेकंड वाला एप्लीकेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब इसमें रेटिंग बहुत सब मतलब कि आप यहाँ पर देख सकते हो गाइस कितना ज़्यादा डाउनलोडर है। और गाइस मतलब कि ये बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छा भी लगता है, 100K+ डाउनलोडर है। ये एप्लीकेशन बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो गाइस अब गाइस फनी साउंड को कुछ मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत टाइप का आपको फनी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपली कुछ इस तरह से गाइस फनी साउंड इफेक्ट यहाँ पे ये एप्लीकेशन में बहुत अच्छा फनी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। अब गाइस इजीली गाइस आपको सिंपली यहाँ से डाउनलोड क्लिक करके गाइस सिंपली डाउनलोड भी कर सकते हो। आपको कोई ऑप्शन मतलब कि आपको यहाँ पर ज़्यादा झमेला मतलब कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाला। बट गाइस एक प्रॉब्लम मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ गाइस, मतलब कि इस एप्लीकेशन में डाउनलोड करने के बाद गाइस 5 से 10 सेकंड बाद ही गाइस आपके मतलब कि फाइल में अंदर आता है ये एप्लीकेशन। बस यही मतलब कि आपका ये एक बेनिफिट है इस एप्लीकेशन से। बहुत सारे आपको फनी साउंड इफेक्ट मतलब कि बहुत न्यू टाइप के आपको यहाँ पे फनी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो इजीली डाउनलोड कर पाओगे। और कुछ इस तरह से सिंपली मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइस आप सिंपली इस मतलब कि एप्लीकेशन का गाइस मतलब कि लिंक भी मिल जाएंगे। तो कुछ इस तरह से फनी साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड कर पाओगे इजीली। तो गाइस अगर आप इस वीडियो से थोड़ा बहुत हेल्प मिला है, अगर वीडियो से कुछ हेल्प मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे भी गाइस आपको ऐसे हेल्पफुल कंटेंट मिल जाएंगे।